दोस्तों, क्या आपको पता है कि हवाई जहाज़ का पायलट अपने पास कुल्हाड़ी को क्यों रखता है? नहीं पता होगा तो चलिए मैं बता देता हूँ। असल में कुल्हाड़ी को विमान के कॉकपिट में इसलिए रखा जाता है ताकि अगर कभी भी विमान में आग लग जाए या कॉकपिट में शॉर्ट सर्किट की वजह से धुआं भर जाए तो ऐसी स्थिति में विमान का गेट लॉक हो जाता है। इसी गेट को खोलने के लिए पायलट अपने पास कुल्हाड़ी को रखते हैं। अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लेना ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहे।